Hey, what's up everybody? This is Ujjal GR and we are watching the YouTube Jokers। और guys, आज हम लोग भाई बाइक ऑन प्रैंक करने वाले हैं। बहुत ही मस्त होने वाला है वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ पता है आप लोगों को क्या करना है। और हम लोग का नया चैनल आया है उज्जवल GR नाम के, उधर जाके सब्सक्राइब करो, नया कंटेंट मिलेगा, बहुत मस्त वीडियो मिलेगा। इंस्टाग्राम फेसबुक में हम लोग को फॉलो करो। वीडियो कैसे हुआ है कॉमेंट करके बताओ। चलो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, बाय बाय। It was at this moment that he knew. He fucked up. क्या कर रहे हो भैया? क्या कर? फट जाएगा यार, फट जाएगा भैया। क्या हो जाएगा? जैसे को तैसा मिला, बिल्कुल नहीं मजा आया। Amanın baba nerede çarşafı gördüğüm bu pakette. এটার জন্য অ্যাক্সিডেন্ট হয়। মেয়ে দেখলে চুপচুকারি মেরে নাকি মানজত? আরে ভাই গাড়ি ঢুকিয়ে দিলাম। क्या बोला तूने? किसी आलबाल बोके ना काনের গোড়ায় একটা থাবড়া মার। It was at this moment that she knew. She fucked up. गांड फटी के ये बढ़ रहे तुम्हारी वजह से मेरी एक्सीडेंट हो जाता। अरे आपकी वजह से मेरे को एक्सीडेंट हो जाता। क्या कर रहे हो तुम? आप लोगों में लाइन मार रहा था जोर से। बेटा मौज कर दी, मौज कर दी वाह बेटे वाह। क्या सोच है रे तेरी।